I'm sure you have already studied a lot about this issue, power factor. And I also think, I expect that you know about different types of methods to improve the power factor of a particular power system. So let's first target about the first part of the topic, which is the tariffs. So tariff is actually is charges which we have to pay for the electricity that we have consumed. So tariff means the schedule of rate or charges. Kya charge hoga kisi bhi jagah pe? In case of electric supply, means the schedule of rates frame for supply of electrical energy, different classes of consumers. तो इसमें कुछ भी समझने के लिए नहीं है. We know well by now that for every service which is provided, that has to take some incentive, monetary incentive, in order to survive that process for future use or even expansion. So therefore, when electricity is supplied, it got to get money back in order to run it, in order to spend on the expenditure, spend on the salaries of the employees, as well as the fixed and variable cost. All this has to be managed. Now, what are the different objectives which has been defined here? Probably 4 points are given here. Recovery of the cost of capital investment in generation, transmission, and distribution. In short, generally, this is known as GTD, generation, transmission, and distribution. So the recovery of the cost of capital investment, that is one thing, and the recovery of the cost of operation, supply, and maintenance. So dono ki baat aage, recovery of fixed cost and recovery of variable or operation cost. Then we need to have a recovery of cost of material, equipment, billing, collection costs, and miscellaneous services. A satisfactory return on the total capital investment. Return of investment, a standard financial term, ROI, return on investment. कि अगर किसी ने कोई investment की है तो उसपे उसको क्या return मिलेगा? That of course is, it has to be satisfactory, encouraging, so that the more and more people try to invest. Or if it is a government thing, a government also invest more because the cost is satisfactory or return of the investment is satisfactory. Now, what are the principal factors affecting framework of the tariff? That if you see, the principal factors involved in the fixing of a tariff are enumerated below. Proper return is secured from each consumer, which fixing while fixing the tariff or different classes of consumers. So, mere khayal se, it is important to have a little bit deliberation ki kisse kitna paisa liya jaye. That has to be understood and can be deliberated upon ki agar maan lijiye koi aadmi kam bijli kharch kar raha hai aur ek aadmi zyada kharcha kar raha hai. So for example, let's take it, a is a guy who is spending only 200 units of electricity, and there is a guy called b, he is investing 2000 units of electricity. Now let me know, what do you think? Should there be equal tariff or should there be difference in both the consumers, A and B? A 200 unit kharch kar raha hai aur B jo hai wo 2000 unit kharch kar raha hai. Difference nahi suna maine. So different. डिफरेंट होना चाहिए. क्या क्यों होना चाहिए? व्हाई शुड बी डिफरेंट?
सर जैसे मैं आपने बताया कि मैक्सिमम पावर सप्लाई को डिमांड पूरा करने के लिए दी जाती है, तो सर जो ज़्यादा खर्च कर रहा है उसको कम टैरिफ देना चाहिए। ठीक है, अच्छा है, सही लॉजिक है। और और जो कम कर रहा है उसको इनकरेज करना चाहिए ताकि हमारी रिकवरी पूरी हो। यस सर, ताकि लॉस ना हो। हाँ, लेकिन दोनों कॉन्ट्रडिक्टरी है। बट सर वो जो कम कर रहा है सर उसकी भी कोई वजह होगी ना सर, वो कम कर रहा है तो सर उसको इंसेंटिव देना पड़ेगा। हाँ, तो दोनों कॉन्ट्रडिक्टरी हो गई अनस और साकिब की बात। अनस कह रहे हैं कि ज़्यादा जो ज़्यादा खर्च कर रहा है उसका रेट कम होना चाहिए, और साकिब कह रहे हैं कि इनकरेजमेंट के लिए उसके भी पैसे कम होने चाहिए, है ना साकिब? यही कहा आपने? हाँ, यस सर, लेकिन अगर दोनों को एक ही कॉन्टेक्स्ट में रखा जाए, एक ही प्लेन में, तो ये दोनों ही मुमकिन नहीं है। अगर आप ये कह रहे हैं कि दोनों के ही कम होने चाहिए, जो ज़्यादा खर्च कर रहा है बी दो सर हज़ार एक्चुअली ये तो नौ एक फाइनेंशियल कंडीशन को भी रिप्रेजेंट करेगा ना पर्सन के, कहीं ना तक। अगर कोई ज़्यादा खर्च कर रहा है तो सर तो वो फाइनेंशियली ज़्यादा कैपेबल होगा मोस्ट प्रोबेबली। गुड गुड गुड, अनदर वेरी गुड अनदर वेरी गुड डायमेंशन, डायमेंशन। वेरी गुड डायमेंशन। और सर इस हिसाब से उनके ज़्यादा लगने चाहिए अमाउंट, तो ज़्यादा देने चाहिए मतलब उनको सही ज़्यादा में। देना चाहिए। सर असल में आप लोग दिल्ली में है ना, आप इसलिए लोग इसका जो यूनिट के रेट है हिसाब से थोड़ा चार्ज सा होना चाहिए कि मुश्किल अगर इतना यूनिट यूज़ कर रहे हैं तो उससे ज़्यादा चार्ज पे, उससे ज़्यादा यूनिट पे चार्ज बढ़ जाएगा। सर। चार्जेस तो वैसे भी डिफरेंट होते हैं ना सर, कंज्यूमर पे डिपेंड करता है कि हाउस होल्ड का है या फिर इंडस्ट्री का है। अभी हम बात कर रहे हैं हाउस होल्ड का। अभी वो तो आपकी बात सही है, इंडस्ट्रीज का, फिर इंडस्ट्रीज की फिर 10,000, वो 1,000, 2,000 और 200 का फर्क नहीं रहता वो, फिर यानी 20,000 सर, और फिर तो तीस वो हजार कॉन्टेक्स्ट ही डिफरेंट हो जाएगा। गुड गुड, तो अच्छे अच्छे पॉइंट्स दिए आप लोगों ने, अच्छे पॉइंट्स दिए आपने। तो मेरे ख्याल से पहली बात तो हमें ये समझ में आना चाहिए कि एक जो जनरल ट्रेंड है, आप कोई भी सामान जब ज़्यादा लेते हैं तो आप ये सामने वाले से कहते हैं कि भाई हमें सस्ता दो, हमें रेट कम करो। उसकी वजह ये होती है कि अगर आप कोई चीज़ बहुत ज़्यादा ले रहे हैं, मतलब 10 गुना अगर ले रहे हैं किसी चीज़, जो नॉर्मल रिटेल प्राइस है, तो फिर वो नेचुरली वो सस्ता आप डिमांड करते हैं, और सामने वाला भी जो बेचता है वो भी उसको सस्ते में दे देता है। क्यों? क्योंकि उसके पूरा जो प्रोसेस है स्टोरिंग का और फिर नेक्स्ट प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन का, उसके लिए वो ईज हो जाता है, और फिर पैसा एकदम से बल्क में आता है उसके लिए, तो फिर वो अपने नेक्स्ट टारगेट यानी नेक्स्ट प्रोडक्शन लाइन पे आराम से खर्च कर पाता है। तो इसलिए वो उसके लिए बहुत इंकरेजिंग होता है। किसी भी, सिर्फ टैरिफ की बात, इलेक्ट्रिकल टैरिफ की बात ना करें, किसी भी टैरिफ की बात करें, तो उसमें आप देखेंगे अगर दुकान पे आप सामान भी लेने जा रहे हो और आप कहेंगे कि मुझे, एक आदमी कह रहा है मुझे 2 किलो चाहिए और एक आदमी कह रहा है मुझे 20 किलो चाहिए, सो कोई भी चीज़, चीनी फॉर एग्जांपल, तो उस पर आप बात करेंगे कि भाई मुझे थोड़ा सस्ता दो क्योंकि मैं ज़्यादा ले रहा हूँ, तो इट्स अंडरस्टूड ऑन द बोथ साइड, दोनों एग्री करेंगे कि नहीं बात सही है, आप ज़्यादा ले रहे हैं तो हमको, हम रेट थोड़ा कम कर देंगे। दिस इज बिकॉज ऑफ इंसेंटिव ऑफ गिविंग ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी, एंड दैट इज वाई द पर्सन हु रिसीव्स नोज दैट इट कैन बी गिवन, यानी इट कैन बी रेटेड, इट्स रेट कैन बी डिमिनिश्ड, कुछ इसको कम किया जा सकता है। तो ये एक अंडरस्टैंडिंग है जो हर चीज़ में अप्लाई होती है, और दिस ऑल्सो अप्लाइज फॉर इलेक्ट्रिसिटी एज वेल। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सारी गवर्नमेंट्स ऐसा कर रही हैं, क्योंकि आपको मालूम है जब से प्राइवेटाइजेशन हुआ है तब से जो है प्राइवेट कंपनीज डिसाइड करती हैं, और बस एक रेगुलेशन होता है स्टेट गवर्नमेंट का, और उस रेगुलेशन के बेसिस पे प्राइवेट कंपनी अपने बेनिफिट के हिसाब से उसके रेट्स फिक्स करती हैं, सर तो तो फिर वो सर एक वो एक ओनरशिप पे डिपेंड करता है सर पावर किसके जनरेशन ऊपर। की, कि सर अगर प्राइवेट कंपनी ओन करती है तो सर वो अपने अपने प्रॉफिट मैक्सिमाइज करना चाहेगी, पर अगर सर गवर्नमेंट ओन करता है तो सर वो पीपल वेलफेयर पे डाल देगी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। इनफैक्ट बहुत सारे डिस्कशन जहन में आ रहे हैं मेरे इससे रिलेटेड। एक तो प्राइवेटाइजेशन का जो डिस्कशन है वो भी एक, क्योंकि ये पूरा जो हमारी डिस्कशन इकोनॉमी पे है, इकोनॉमी ऑफ पावर जनरेशन, और इसमें एक जो स्टेट फैक्टर है और एक प्राइवेट फैक्टर है, तो जनरली एक ट्रेंड चल रहा है
पिछले एक दो डिकेड से कि चीज़ों को प्राइवेटाइज किया जाए. सो उसमें पावर भी उससे अछूता नहीं है. इवन द पावर इज बीइंग इंक्रीजिंगली प्राइवेटाइज्ड. हालांकि इसमें एक जो एस्पेक्ट है जो अक्सर नहीं देखा जाता और ये समझा जाता है कि जो प्राइवेट प्लेयर है वो गवर्नमेंट से ज़्यादा एफिशिएंट है और वो ज़्यादा बेनिफिशियल है, और इसी को बेसिस बना के ये कहा जाता है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्राइवेटाइजेशन करना चाहिए जिससे कि सर्विसेज अच्छी मिले और रिलायबिलिटी उसकी हो, पावर की क्वालिटी हो पावर, और लोग उसके लिए ज़्यादा पैसे पे करने के लिए भी तैयार होते हैं. हालांकि इसमें एक बड़ा इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है और वो ये कि क्या कोई प्राइवेट प्लेयर गवर्नमेंट से ज़्यादा एफिशिएंट हो सकता है. हालांकि इसमें ये मान के चला जाता है कि गवर्नमेंट कम एफिशिएंट है क्योंकि उसमें करप्शन है और बहुत सारी चीज़ों को उसमें यानी इंक्लूड किया जाता है, और ये बात मान ली जाती है, हर आदमी इस बात को मान लेता है कि नहीं, प्राइवेट प्लेयर जो है वो गवर्नमेंट से ज़्यादा अच्छा होगा. और हालांकि इस एजम्पशन में ही एक प्रॉब्लम है और बहुत ही बेसिक प्रॉब्लम है कि ये आप कैसे एज्यूम कर ले रहे हैं कि गवर्नमेंट जो है वो उतना अच्छा नहीं कर पाएगी जितना कि एक प्राइवेट प्लेयर कर पाए. ऐसी कौन सी चीज़ कमी हो गई गवर्नमेंट के पास? क्या उसके पास लोग नहीं है, क्या उसके पास मशीनरी नहीं है, या क्या उसके पास पैसा नहीं है? तो ऐसी कौन सी चीज़ है जो प्राइवेट लोगों के पास है, फॉर एग्जांपल रिलायंस की बात करें या और भी ऐसी कंपनीज हैं, और हम कहें कि वो चीज़ गवर्नमेंट के पास नहीं है. इनफैक्ट बहुत से ऐसी चीज़ें हैं, रिसोर्सेस, मनी, फॉरेन रिलेशंस, मिलिट्री, जो प्राइवेट लोगों के पास कभी नहीं हो सकते. तो इन सब चीज़ों के होने के बावजूद ये कहा जाए कि गवर्नमेंट जो है वो उतनी कैपेबल नहीं है जितनी प्राइवेट प्लेयर्स हैं. सो दैट बिकम्स अ लिटिल बिट अनजस्टिफिएबल, एंड पीपल अनफॉर्चुनेटली लोग इसको एक्सेप्ट भी करते हैं. इस बात को एक्सेप्ट किया जाता है कि हाँ गवर्नमेंट के साथ इश्यूज हैं और प्राइवेट प्लेयर उससे अच्छा कर सकते हैं, और यही वजह है कि कोई भी चीज़ की प्राइवेटाइजेशन की बात आती है तो उसमें ये आर्ग्यूमेंट दिया जाता है कि प्राइवेट प्लेयर्स जो है वो ज़्यादा अच्छा कर रहे हैं. हालांकि इसको बहुत ही बेसिक पॉइंट पे रोका जा सकता है डिस्कशन को कि ये कैसे मान लिया जाए, लेकिन उसमें ये एज्यूम किया जाता है कि उसमें करप्शन होता है. नाउ पॉइंट इज, इवन इफ देयर इज अ करप्शन, द करप्शन कैन हैपन ऑल्सो इन प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस, एंड इफ द करप्शन इन द प्राइवेट कंपनीज कैन बी स्टॉप्ड, व्हाई इट कैन नॉट बी स्टॉप्ड इन द गवर्नमेंट? तो अब ये कहना कि चूंकि हम अपने गवर्नमेंट सिस्टम में करप्शन खत्म नहीं कर पा रहे हैं या कर पाएंगे, तो इसलिए बेहतर है कि इसे प्राइवेटाइज किया जाए. सो दिस इज नॉट अ राइट लाइन ऑफ थिंकिंग कि ये कहा जाए कि हमारे अंदर एक प्रॉब्लम है तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने से अच्छा ये है कि आप जो है इस चीज को ही किसी दूसरे को दे दो, लेट समवन एल्स डू दैट. सो इफ देयर इज अ करप्शन इन रेलवे, गिव इट टू प्राइवेट कंपनीज. इफ देयर इज अ करप्शन इन BSES यानी सॉरी इलेक्ट्रिकल कंपनीज, स्टेट इलेक्ट्रिकल कंपनीज, देन गिव इट टू प्राइवेट कंपनीज. इफ देयर इज अ करप्शन इन एजुकेशन, गिव इट टू प्राइवेट कंपनीज. इफ देयर इज अ करप्शन इन एनीथिंग, गिव इट टू प्राइवेट पीपल. सो दिस हैज, दिस एट इट्स रूट इज फ्लॉड थिंकिंग दैट इंस्टेड ऑफ सॉल्विंग द प्रॉब्लम वी आर एक्चुअली सेइंग दैट आप किसी और को दे दो. क्या राय है आप लोगों की इस बारे में? सर बट वी डोंट हैव एनी सोल्यूशन टू दैट सर, वी डोंट हैव एनी चॉइस सर. सर प्रीवियस हिस्ट्री को देख के अंदाजा लगा सकते हैं कि हम लोग भी मतलब गवर्नमेंट में इतना करप्शन था, इसी वजह से प्राइवेटाइजेशन किया जा रहा है. जैसे 2G स्कैम हुआ था, हाँ, तो मेरा इन्हीं सब आर्गुमेंट रीजन से हम था लोग प्राइवेट कंपनीज पर ज्यादा डिपेंड करते हैं, दैट आई मतलब उनको अंडरस्टैंड. प्रेफर करते हैं. बिल्कुल बात सही है, बिल्कुल बात सही है कि प्रीवियस गवर्नमेंट्स में या गवर्नमेंट इन जनरल, लेट्स नॉट टॉक अबाउट कौन सी गवर्नमेंट और क्या, बट ठीक है, इन जनरल वी आर सेइंग दैट जो स्टेट ओन कंपनीज हैं उसमें ये वजह बताई जाती है कि बिकॉज देयर करप्शन इट इज बेटर टू गिव टू प्राइवेट कंपनीज. ओके, सो द बेसिक क्वेश्चन दैट रिमेन्स हियर इज दैट व्हाई कांट वी सॉल्व द करप्शन इशू इंस्टेड ऑफ
गिविंग इट टू अदर. ये हम एज्यूम कर ले रहे हैं कि करप्शन कभी खत्म नहीं हो पाएगा, एंड दैट इज वाई वी आर लुकिंग आउट फॉर अनदर ऑप्शन. खैर ये एक डिबेट है जो चलती रहेगी, एंड अनफॉर्चुनेटली वी डोंट हैव मच से इन टू दैट एक्सेप्ट दैट वी कैन हैव एन ओपिनियन. Yes, but sir. Anyway. So this has gone out of the spectrum of the course we are doing. No, no, it is not out of the spectrum. It is. We have to understand. जैसे मैंने पहले भी कहा था कि we got to have a 360 degree of understanding about things. ठीक है. Sir. सर अगर हम लोग दूसरी कंट्रीज को देखें सर, तो ज्यादातर कंट्रीज में सर जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं सर, वो तो प्राइवेटाइज हो ही चुकी हैं. तो उसके पीछे तो कोई रीजन रहा होगा सर कि वो मतलब जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं सर, उन्होंने प्राइवेटाइजेशन की तरफ रुख किया. ऐसा नहीं है कि जो प्राइवेटाइज, ऐसा नहीं है कि जो जिन्होंने चीजों को प्राइवेटाइज कर दिया सिर्फ वही तरक्की किया है. बहुत से ऐसे भी सिस्टम्स हैं जहाँ पे चीजों को प्राइवेटाइज नहीं किया गया, और वो भी सही है. जैसे आप इफ यू सी चाइना फॉर एग्जांपल, सो चाइना इज नॉट समथिंग दैट प्राइवेटाइज एवरीथिंग, रादर इट इज कंप्लीटली स्टेट ऑन. थोड़ा बहुत लेवल है उसका, क्या कहते हैं, प्राइवेटाइजेशन का, बट इट इज मेजरली कम्स फ्रॉम अ फिलोसफी ऑफ कम्युनिज्म, एंड इन कम्युनिज्म यू नो दैट मोस्ट ऑफ द थिंग्स आर स्टेट ऑन इंस्टेड ऑफ प्राइवेटाइजेशन. तो ये दोनों एक्सट्रीम हमें मिलते हैं. एक एक्सट्रीम जो वेस्टर्न वर्ल्ड जो इस वक्त लेके चलता है, जिसे कैपिटलिस्ट एक अप्रोच से आया है, और वहाँ पे ये माना जाता है कि हर चीज़ को प्राइवेटाइज कर दो, एवरीथिंग कैन बी प्राइवेटाइज्ड. और एक फिलॉसफी है जो कहते हैं कि नहीं, एवरीथिंग शुड बी स्टेट ओन्ड. सो टुडे आई थिंक वी आर एट अ पोजिशन टू एनालाइज बोथ द थिंग, एंड वी सी दैट दोनों ही मॉडल पे लोगों ने तरक्की की है. चाइना फॉर एग्जांपल, आप उसको ये नहीं कह सकते कि वो बहुत पीछे कोई कंट्री है. इट हैज़ आल्सो डेवलप्ड अ लॉट. सो सेइंग दैट प्राइवेटाइजेशन ही एक सोल्यूशन है फॉर अस इन इंडिया, वी आर इन अ पोजीशन टू क्रिटिकली एनालाइज बोथ द सिस्टम्स. दोनों चीज़ों को हम देख सकते हैं, एक जो पूरी तरह से प्राइवेटाइजेशन की तरफ है, और एक जो मेजरली जो है जो स्टेट ऑन सिस्टम में बिलीव होता है. हम देखते हैं दोनों ने ही तरक्की की है. सेइंग कि एक ही मॉडल काम करेगा मे नॉट बी करेक्ट. एनीवे कमिंग टू द डिस्कशन ऑफ हाउ डू वी चेक टैरिफ्स. ओके, तो इसमें बहुत सारे जो डिस्कशन आप लोगों के जरिए आए थे कि ज़्यादा जो पे कर रहा है उसको, सॉरी, जो ज़्यादा जो खर्च कर रहा है उसको कम आना चाहिए, और जो कम खर्च कर रहा है, कम एनर्जी कंज्यूम कर रहा है, उससे हम ज़्यादा पे ले सकते हैं, यानी उससे ज़्यादा पैसे ले सकते हैं. और जनरली यही होता है, रिटेल में चीज़ों की कीमत ज़्यादा होती है और होलसेल में चीज़ों की कीमत कम होती है, बिकॉज ऑफ द क्वान्टिटी ऑफ कंजम्पशन इन एनी कंज्यूमेबल आइटम. तो ये एक फैक्टर है. दूसरा फैक्टर जो एक बात आई कि इनकरेज करने वाली बात है, कि क्या हम यूजर्स को इनकरेज करें कि वो ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करें, तो उसके लिए हम चीज़ों को टैरिफ को सस्ता कर सकते हैं. बट देन अगर हम उसके लिए सस्ता करेंगे, तो सस्ता जो है वो एक रिलेटिव टर्म है. और अगर हम सस्ता कर रहे हैं, मान लीजिए जो कम कंज्यूम कर रहा है उसके लिए, तो जो ज़्यादा कर रहा है, जो ज़्यादा, उसको और भी सस्ता करना पड़ेगा. तो फिर रिलेटिवली तो हमेशा ही ये मानना पड़ेगा आपको कि जो ज़्यादा खर्च कर रहा है उसको कम, और जो कम खर्च कर रहा है उसको ज़्यादा पे करना पड़ेगा. इवन दो दोनों ही ये कहे जा सकते हैं कि सस्ते हैं, ठीक है. और सस्ता फिर इस कॉन्टेक्स्ट में जो कंपैरिजन होगा वो होगा जो और फॉर्म्स ऑफ एनर्जी हैं, यानी द इलेक्ट्रिकल फॉर्म ऑफ एनर्जी इज वन फॉर्म ऑफ एनर्जी, एंड व्हाट आर द अदर ऑप्शंस, मे बी गैस और पेट्रोल और सम अदर. तो उनसे कंपेयर होगा और ये पाया जाएगा, ये कहा जाएगा कि इसके कंपैरिजन में सस्ता है या महंगा है. सो दैट इज वन डिस्कशन. इसमें और कोई अगर अपनी बात रखना चाहे तो रख सकता है. मेरे ख्याल से जो प्रिंसिपल फैक्टर्स हैं वो यहाँ पे सारे आ ही चुके हैं जो हमने डिस्कशन किया. द कंज्यूमर्स आर चार्ज अकॉर्डिंग टू व्हाट द एनर्जी कॉस्ट, द टैरिफ शुड बी सच एज टू सेटिस्फाई द कंज्यूमर्स ऑफ ऑल कैटेगरीज.
अ बिग कंज्यूमर शुड बी चार्ज एट अ लोअर रेट देन अ स्मॉल कंज्यूमर. अभी हमने बात की, दिस इज बिकॉज इंक्रीज्ड एनर्जी कंजम्पशन स्प्रेड द फिक्स्ड चार्जेस ओवर अ ग्रेटर नंबर ऑफ यूनिट्स थस रिड्यूसिंग द ओवरऑल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी. द कंज्यूमर्स आर एनकरेज्ड टू यूज पावर ड्यूरिंग ऑफ पीक आवर्स. ये भी हमने डिस्कशन किया था कि किस तरह से कंज्यूमर ऐसे वक्त में यूज करे जब लोड जो है कम हो, जिससे कि लोड फैक्टर सिस्टम का बढ़ जाए. एंड द कंज्यूमर्स आर पेनलाइज्ड फॉर पुअर पावर फैक्टर. ये डिस्कशन आगे आएगा किस तरह से पावर फैक्टर जो है वो किस तरह से पावर फैक्टर जो है वो इलेक्ट्रिकल यूनिट को कम देखता है, कम दिखाता है, यानी जो बिलिंग होगी उसमें यूनिट्स कम होंगे लेकिन वो एनर्जी कंज्यूम ज़्यादा करेगा बिकॉज ऑफ पुअर पावर फैक्टर, क्योंकि उसमें कुछ हिस्सा रिएक्टिव पावर का आएगा जो कि इट्स नॉट अ रियल पावर. सो दैट रिएक्टिव पावर फैक्टर हैज़ टू बी फैक्टर ऑफ रिएक्टिव पावर हैज़ टू बी कंसिडर्ड इन डिसाइडिंग द टैरिफ. इसको ऐसे समझा जा सकता है, मान लीजिए एक आदमी 100 यूनिट बिजली यूज़ कर रहा है और एक आदमी 120 यूनिट बिजली यूज़ कर रहा है, लेकिन एक आदमी यूज़ कर रहा है यूनिटी पावर फैक्टर पे, मान लीजिए कि जो 100 यूनिट खर्च कर रहा है वो यूनिटी पावर फैक्टर पे यूज़ कर रहा है, और जो 120 पे कर रहा है वो मान लीजिए कि 0.7 पे पावर फैक्टर पे यूज़ कर रहा है. तो जो 120 है जो 720 पे यूज़ कर रहा है, सॉरी 0.7 पे यूज़ कर रहा है, वो और बढ़ के 150 यूनिट हो जाएगा. ठीक है, तो वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट जबकि जो रियल पावर यूनिटी फैक्टर पे यूज़ कर रहा है वो 100 का 100 ही रहेगा, 100 दिखा रहा है अगर उसका तो वो 100 ही रहेगा. लेकिन अगर रिएक्टिव पावर 120 है, यानी रिएक्टिव पावर 0.7 के साथ अगर 120 यूनिट बिजली खर्च हो रही है तो वो लगभग 150 के आसपास एक्चुअल खर्च हो रहा है. सो दैट इज़ वाई वो कंज्यूमर्स जो पावर फैक्टर जिनका ज़्यादा होता है, ज़्यादा नहीं कम होता है, यानी पॉइंट्स में 0.6, 0.5 ये कम है, तो दे हैज़ टू बी पेनलाइज्ड. तो उसको पेनलाइज करने का तरीका भी यही है कि उसको फिनेंशियली जो है एक ज़्यादा पे करना पड़ता है. सो the tariff has to have the component of power factor as well into the billing system. Any question on that? Any comment? Now let's talk about types of tariffs. कितने तरह के tariff होते हैं? ठीक है, सो वन इज फ्लैट डिमांड टैरिफ. फर्स्ट इज फ्लैट डिमांड टैरिफ. दिस इज वन ऑफ द अर्लीस्ट फॉर्म ऑफ टैरिफ यूज फॉर चार्जिंग द कंज्यूमर्स ऑफ द इलेक्ट्रिकल एनर्जी कंजम्पशन. इन दिस केस द टोटल डिमांड एंड द एनर्जी कंजम्पशन वर फिक्स्ड. ठीक है, यानी कि क्या डिमांड है आपकी, जैसे कि अगेन डिमांड का मतलब ये किलोवाट में हो रहा है ना कि यूनिट्स में. ठीक है, ये बहुत इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है, शायद हमने सुना भी नहीं होगा इस तरह का, क्योंकि हम जब भी बिजली खर्च करने की बात करते हैं या टैरिफ की बात करते हैं, सो वी टॉक इन टर्म्स ऑफ कितने यूनिट बिजली खर्च हुए. अब यहाँ पे कितने यूनिट बिजली खर्च होने का कोई मामला ही नहीं है, यहाँ पे मामला है कि आपके यहाँ कनेक्टेड लोड कितने हैं, कितनी डिमांड है आपकी. तो अगर किलोवाट में 1 किलोवाट डिमांड है तो उस हिसाब से आपको देना है, कितना खर्च कर रहे हैं वो इशू ही नहीं है. 2 किलोवाट का आपका लोड है या 3 किलोवाट का लोड है या कितने किलोवाट का लोड है, उस लोड पर डिपेंड करेगा कि आपका खर्च कितना होगा, और इस बेसिस पे नहीं होगा कि कितना आपने इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम की. सो ये मेरे ख्याल से तब की बात है, आई डोंट नो आप लोगों ने वो एज देखा है कि नहीं, कि वो एक सिर्फ ये देखा जाता था कि आपके यहाँ कितना ज़्यादा लोड है और उसी हिसाब से आपकी एनर्जी की जो टैरिफ थी वो फिक्स थी. आई एम टॉकिंग अबाउट लाइक 30-40 years ago, 90s में, जो हिंदुस्तान के शहरों को छोड़ दीजिए, जो गांव वगैरह होते थे या छोटे कस्बे वगैरह होते थे, उसमें भी बिजली का जो सिस्टम होता था बिलिंग का, वो यही होता था
आपका लोड कितना है, और उस लोड के हिसाब से अगर आप कौन क्या कहते हैं उसे, रेजिडेंशियल लोड है आपका, तो फिर जो है आपको हर महीने इतना पैसा देना है। ये डिपेंड ही नहीं करता कि आप उस पर कितना खर्च करता है, कितनी यूनिट बिजली खर्च करता है। फिर वो घरों में ऐसा कोई मीटर भी नहीं लगा होता था जो मेजर करता था कितना कंज्यूम हुआ, सिर्फ एक सप्लाई होती थी। और जो कंपनीज, यानी उस वक्त तो प्राइवेटाइजेशन नहीं था, तो फिर वो सिंपली ये देख लेते थे कि इस घर में कितना लोड है, और उसी हिसाब से वो टैरिफ यूज किया करते थे। सो इफ एक्स इज द नंबर ऑफ लैंप्स और द लोड कनेक्टेड इन किलोवाट एंड ए इज द रेट पर लैंप और पर किलोवाट, ठीक है। अगर मान लीजिए कि 1 किलोवाट का रेट है 100 रुपये फॉर एग्जाम्पल, तो 2 किलोवाट अगर आपका लोड है तो 200 रुपये हो जाएगा, 3 किलोवाट है तो 300 रुपये हो जाएगा, और उसी तरह से 5 किलोवाट है या 10 किलोवाट है तो 500 या 1000 रुपये हो जाएगा। तो ये एक फ्लैट चार्ज था जिसमें मीटरिंग का कोई मतलब ही नहीं था, देयर वाज नो नीड ऑफ मीटर रीडिंग एक्सेट्रा, ठीक है। यही बात यहाँ पे लिखी गई है, इन दिस टाइप ऑफ टैरिफ मीटरिंग इक्विपमेंट, मीटर रीडिंग, बिलिंग, अकाउंटिंग कॉस्ट, तो ना तो मीटर रीडिंग है, ना उसको नोट करने वाला कोई आदमी अपॉइंटेड है, ना ही उसको ले जाके कहीं पे फाइलिंग करनी है, और उसको क्या कहते हैं उसे, एक यानी एक शेड्यूलिंग करनी है, कोई लिस्ट बनानी है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो कि आजकल जो हर महीने का एक प्रैक्टिस हो गया है, या 2 महीने पे पहले था, तो वो अब जो है वो, यानी उस वक्त जो है वो सिंपली लोड के हिसाब से हर 1 किलोवाट पे या लैंप्स के ऊपर एक रेट फिक्स था, उस रेट पे यूज किया जाता। सो इसका एनर्जी चार्ज सिंपली ₹ax, ए इज द रेट पर लैंप और रेट पर किलोवाट, और एक्स इज द नंबर ऑफ लोड और नंबर ऑफ किलोवाट, नंबर ऑफ लैंप्स और नंबर ऑफ। अभी भी ये चीज होता है, नाउअडेज द टैरिफ ऑफ दिस टाइप इज रिस्ट्रिक्टेड टू द यूज ऑफ स्ट्रीट लाइटिंग, सिग्नल सिस्टम्स, साइन लाइटिंग, अदर लोड्स वेयर द यू एनर्जी कंजम्पशन एंड क्वांटिटी कुड बी रीडली प्रेडिक्टेड, ना आसानी से पता चल जाएगा कि स्ट्रीट लाइट पे कितना लाइट रहता है, कितने बजे से कितने बजे तक ऑन रहती है। तो जरूरी नहीं कि उसके लिए एक एनर्जी मीटर लगा के और उसको हर महीने मेजर किया जाए। क्लियर है ये फर्स्ट पॉइंट? अभी भी है किसी के यहाँ, कोई ऐसा है जिसके यहाँ अभी भी ये वाला मेथड से टैरिफ यूज यस होता? सर, गांव पे है अभी भी ये सब मेथड हम लोग के यहाँ, किस जगह पे, किस यूपी जगह, यूपी में? बनारस गांव में। अच्छा, रियली? यस सर, और हम लोग का ही घर है बस, बाकी वहाँ पे बाकी सब में मीटर बॉक्स लग चुका है। मतलब हम लोग के घर पे नहीं, वहां पे जाके स्टॉप हो गया था, फिर हम मतलब हम लोग के घर तक, और कुछ लोग बाकी सबका लग चुका है अच्छा, तो मीट। ये बाय एक्सीडेंट है या ऐसा ही हर हर गांव में हो रहा है? क्योंकि तो आप नहीं जैसा सर, बता रहे हैं कि आपके गांव में भी लगा हुआ है और लोगों के यस यहाँ, सर, बाय एक्सीडेंट ही है सर। तो दैट इज डिफरेंट केस। सर व्हाट आई एम इंटरेस्टेड कि कोई ऐसा है जिसके गांव में अभी भी, या किसी जगह पे जानता हो जहाँ पे बिजली के मीटर्स ही नहीं लगे हैं? क्योंकि अगर मीटर्स नहीं लगे हैं तो ये वाला मेथड है, फ्लैट, सिंपली फ्लैट रेट, नहीं फ्लैट रेट नहीं, फ्लैट डिमांड। थोड़ा सा फर्क है फ्लैट डिमांड और फ्लैट रेट में। फ्लैट डिमांड में सिंपली कोई मीटरिंग है ही नहीं, तो बहरहाल हो सकता है कुछ और जगह हो ऐसे। बट इसमें सबसे बड़ा मसला ये होता है कि इसमें इंसान इनकरेज होता है ज्यादा से ज्यादा बिजली खर्च करना, क्योंकि तो उसे मालूम है कि मीटरिंग तो हो नहीं रही है, और अगर मीटरिंग नहीं हो रही है तो फिर जो है ज्यादा से ज्यादा कंज्यूम करो, तो फिर वो हीटर्स भी यूज करते हैं, और खाना पकाने के लिए सबसे अच्छा फिर हीटर हो जाता है जब बिजली का बिल नहीं देना। हालांकि वो बहुत ज्यादा कंज्यूम करता है, कम से कम 1 या 1.5 मेगा सॉरी किलोवाट का होता है वो। तो ऐसे में लोग इनकरेज होते हैं ज्यादा से ज्यादा बिजली खर्च करना,
तो ये एक प्रॉब्लम है, यहाँ पे बात लिखी भी है, इट इनकरेजेस द कंज्यूमर्स टू कीप देयर अप्लायंसेस कनेक्टेड टू द सप्लाई मेंस इवन व्हेन नॉट रिक्वायर्ड। ठीक है, आप मुझे याद आ रहा है हम लोगों के वक्त में 90s से 2000 के बीच में जब ये सब नहीं था छोटे कस्बों में, तो उसमें लोग जो है पहली बात तो बल्ब भी वो नियॉन वाला यूज होता था जो आर्गन गैस जिसमें होता था, और वो 100 वाट 200 वाट के बल्ब होते थे और वो जल रहे हैं तो जल रहे हैं, दिन में भी जल रहे हैं रात में भी जल रहे हैं। इनफैक्ट उसको एज ए सिंबल यूज किया जाता है था कि बिजली आ रही है और लोग उसको देख के समझ अच्छा लाइट आ गई, क्योंकि लाइट आती भी कम थी उस वक्त, मेरे ख्याल से 5 घंटे 6 घंटे बहुत हुआ तो 7-8 घंटे, तो ऐसे में ये अपने आप में एक सिंबल की तरह होता था और जब लाइट आ जाती थी तो कोई उसे बुझाने को तैयार नहीं होता। तो ये सब चीज़ें होती हैं जो, क्योंकि आपको पता है कि बिजली का बिल जो है वो इससे मैटर ही नहीं करता कि हम कितनी देर जला रहे हैं, तो फिर वो उसी के हीटर पे खाना भी बन रहा है, उसी से सारा काम भी हो रहा है, पंप्स भी चल रहे हैं, रीजन भी क्योंकि उसका कोई यानी कंजम्पशन का पैटर्न नहीं। तो ये अपने आप में एक मसला है एंड दैट इज व्हाई वी हैव दिस हैज बिकम एन ऑब्सोलीट मेथड, अब ये नहीं यूज होता, तो एक्सेप्ट कि कहीं कहीं बचा होगा तो बचा होगा। दूसरा जो मेथड है वो है सिंपल टैरिफ, नाम से सिंपल है और सिंपली इसमें क्या करना है कि एनुअल कॉस्ट और ऑपरेटिंग कॉस्ट एनुअली दोनों को जोड़ के और कितना यूनिट बिजली खर्च हुआ है लोगों का उतना से आप डिवाइड कर दें, खर्च नहीं सप्लाई होगा, क्योंकि खर्च तो कम होगा सप्लाई ज़्यादा होती है, रास्ते में कुछ लॉस हो जाता है। अक्सर इंडिया का जो एक जनरल पैटर्न है वो 20-30% लॉस हो जाता है, तो अगर 100 यूनिट बिजली भेजी जा रही है तो लोगों के पास 80 या 70 की ही आप बिलिंग ले पाएंगे, 30-20 तो ऐसे भी लॉस होता है। तो उस बेसिस पे जाहिर बात है अगर आप कॉस्ट निकालेंगे तो वो सिंपल टैरिफ के हिसाब से वो यानी एरोनियस होगा। तो दैट इज व्हाई यू हैव टू एड द टोटल कॉस्ट एंड डिवाइड बाय व्हाटएवर यू आर सेंडिंग आफ्टर जनरेशन। और जो भी कॉस्ट आएगा जाहिर सी बात है वो पर किलोवाट कॉस्ट हो जाएगा। अब उस कॉस्ट पर कितना प्रॉफिट रखना है वो आप बढ़ा के आप देंगे। तो जनरली जो कॉस्ट आता है अलग अलग वे ऑफ जनरेशन का अलग अलग आता है, बट जनरली कहीं किसी का 2 रुपए आता है, जैसे हाइड्रो थर्मल का, हाइड्रो का 1.5 आता है, अब तो सोलर का भी कम हो गया काफ़ी, 4-5 रुपए तक आ गया है, विंड का भी अगर अच्छे अमाउंट में कर रहा है तो वो भी कम आ जाता है। तो ये कॉस्ट पर किलोवाट आवर निकल जाता है, फिर उस पर जितना आपको प्रॉफिट रखना है डिपेंडिंग ऑन कि आप किसको दे रहे हैं, अगर किसी के पास ट्रांसमिशन लाइन है पहले से तो उस ट्रांसमिशन लाइन का जो यूज़ कर रहे हैं उसका भी एक टैरिफ होता है जो देना पड़ता है, और फिर जो है आप ट्रांसमिशन कंपनीज को बेच देते हैं, जैसे आजकल प्राइवेटाइजेशन हो गया है तो फिर जो है कई तरह की कंपनी आ गई हैं, इसमें जनरेशन कंपनीज जेनकोज, ट्रांसमिशन कंपनीज ट्रांसकोज, डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज डिस्कोज, तो कई एक कैटेगरी आ गई है पूरी, और हर कैटेगरी जो है वो डिपेंडिंग ऑन द प्रॉफिट मेकिंग वो इस कॉस्ट को रुपए बढ़ाता जाता है, और फिर जो फाइनल जो आता है वो फाइनल जो है वो इंडिविजुअल यानी कंज्यूमर्स को उसे पे करना पड़ता है। तो ये सिंपल है, ये इसमें कुछ भी नहीं है, कॉस्ट पर किलोवाट सिंपली जितना कॉस्ट लगा और डिवाइड बाय यूनिट्स, दैट्स इट। अब यहाँ पे मसला क्या आ रहा है कि यहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन इस बात का नहीं कि कंज्यूमर किस टाइप का है, बात वही आ गई, एक डोमेस्टिक है और एक इंडस्ट्रियल है और एक बल्क है। अब एक आदमी, किसी का लोड फैक्टर ज़्यादा है, किसी का डाइवर्सिटी फैक्टर कम है, किसी का पावर फैक्टर ज़्यादा है या कम है, और सबको आप एक ही किसी, जिसे कहते हैं हम लोगों की लैंग्वेज में, एक ही डंडे से हाँक रहे हैं, सो दैट इज नॉट जस्टिफिएबल बिकॉज देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंज्यूमर्स एंड दे कंज्यूम डिफरेंटली, देयर स्टेक ऑन इलेक्ट्रिसिटी इज डिफरेंट, एंड दैट इज व्हाई कॉस्ट पर किलोवाट आवर इज नॉट अ गुड मेथड फॉर बिलिंग पीपल, बट दिस इज अ वे ऑफ डूइंग दैट।
इसको कैसे सुटेबल बनाया जा सकता है, इसमें बहुत सारे सजेशंस दिए गए हैं, आप लोग आगे पढ़ लीजिएगा। अभी हम चलेंगे अपने दूसरे वाले फ्लैट रेट पे। मेरे ख्याल से क्लियर हो गया सिंपल टैरिफ। इससे पहले हमने पढ़ा फ्लैट डिमांड, जिसका टैरिफ से कोई लेना देना नहीं, यानी बिलिंग से कोई लेना देना नहीं, बिलिंग से नहीं मतलब एनर्जी रीडिंग से कोई मतलब। अब जो थर्ड है वो फ्लैट रेट टैरिफ है। दिस टाइप ऑफ टैरिफ डिफर्स फ्रॉम द फॉर्मर वन इन द सेंस दैट डिफरेंट टाइप ऑफ कंज्यूमर्स आर चार्ज्ड एट डिफरेंट रेट्स। ठीक है, फ्लैट रेट का मतलब रेट फ्लैट है लेकिन ये हर फ्लैट का अलग अलग है, मीनिंग हर कंज्यूमर का अलग अलग है। तो इंडस्ट्रियल रेट अलग है और रेजिडेंशियल रेट अलग है, एग्रीकल्चरल रेट अलग है, और उसी तरह से जो म्यूनिसिपल लोड है वो अलग है। तो ये सारे कमर्शियल लोड अलग है। तो ये लोड्स अपने हिसाब से ये वेरी करते हैं, बट उनका एक फ्लैट रेट होता है। तो ये भी समझना कुछ भी मुश्किल नहीं है। दिस मेथड इज यूजुअली मोस्ट पॉपुलर विद द पब्लिक सिंस इट कैन इजीली बी अंडरस्टूड बाय द कंज्यूमर एंड कैलकुलेशंस एट द सप्लायर एंड्स आर सिंपल। इफ द एनर्जी कंज्यूम्ड ड्यूरिंग द बिलिंग पीरियड इज एक्स यूनिट एंड द फ्लैट रेट इज ए, देन चार्ज इज ए एक्स। ठीक है, इसका नाम चेंज कर सकते हैं, दोनों डिफिनीशंस में एनर्जी ए एक्स ही आ रहा है, बट यहाँ पे जाहिर सी बात है ए जो है वो यानी जो फ्लैट डिमांड है और ये जो फ्लैट रेट है, दोनों में भले ही इक्वेशन सेम आ रही हो ए एक्स एक्स, बट यहाँ पे ए अलग है और एक्स अलग है। एक्स यहाँ पे कनेक्टेड लोड है या किलोवाट है, और यहाँ पे एक्स जो है वो कितनी बिजली खर्च हो रही है, वो एक्स यूनिट्स और ए इज द रेट। डिसएडवांटेजेस, सेपरेट मीटर्स आर रिक्वायर्ड फॉर डिफरेंट टाइप्स ऑफ सप्लाई। और डिफिकल्टी इज एक्सपीरियंस टू डेराइव द लोड फैक्टर एंड डेराइव डाइवर्सिटी फैक्टर फॉर वेरियस टाइप्स ऑफ लोड। द कंज्यूमर इज चार्ज फॉर अ टोटल क्वांटिटी ऑफ एनर्जी कंज्यूम एट द सेम रेट इरिस्पेक्टिव ऑफ द मैग्नीट्यूड ऑफ एनर्जी कंज्यूम्ड। तो जो पहले सबसे हमने इशू डिस्कस किया था कि एक आदमी 200 यूनिट यूज कर रहा है और एक आदमी 2000, इस रेट के हिसाब से दोनों को सेम देना पड़ेगा अगर दोनों एक ही कंज्यूमर में है, मतलब कंज्यूमर टाइप में है, तो ये अपने आप में एक नेगेटिव है। नेक्स्ट कम इज स्टेप रेट टैरिफ। तो इसको हम लोग कल डिस्कस करेंगे या अगली क्लास में डिस्कस करेंगे। अगर कोई सवाल है अपने होगा तो हम लोग डिस्कस कर सकते हैं अभी। ये ऑनलाइन में सिर्फ एक ही आदमी को बोलना पड़ता है, बड़ा मसला है ये। कोई सवाल आप लोगों का? नो सर। ओके, हाँ अभिषेक कुछ कह रहे हैं? अभिषेक यू सेड समथिंग। खैर, तो ये रोहित नहीं है शायद, आज भी तबीयत ठीक नहीं है उनकी।